Assalamualaikum friends, welcome to my channel Entry Test Preparation with Paras in collaboration with ETS यानी एजुकेशनल टेस्टिंग सर्विस की तरफ से आपको ये वीडियोस डिलीवर की जा रही हैं। और आज हम इंटर फिजिक्स चैप्टर नंबर 1 दी हीट से पंजाब और सिंटेक्स की बुक को कंपेयर करके सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स यानी क्लॉसिस स्टेटमेंट को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने केल्विन स्टेटमेंट को भी डिस्कस किया था। तो आज हम रेफ्रिजरेटर यानी हीट पंप को डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। क्लॉसिस स्टेटमेंट बेसिकली क्या कहती है, इससे पहले हमने जो केल्विन स्टेटमेंट पढ़ी थी उसको देखना मत भूलिएगा, क्योंकि उसको अगर आप देखेंगे तो ये भी आपको इजीली समझ आ जाएगी। तो क्लॉसिस स्टेटमेंट भी सिंपल उसी की तरह है जैसे केल्विन की स्टेटमेंट थी। तो क्लॉसिस स्टेटमेंट में कहा गया है कि इट इज़ इम्पॉसिबल to cause heat to flow from cold body to hot body without the expenditure of energy। क्लॉसिस स्टेटमेंट कह रही है कि ये इम्पॉसिबल है कि हीट जो है, जैसा कि हमें पता है कि हीट जो है उसका फ्लो कैसे होता है, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ। तो क्लॉसिस स्टेटमेंट भी यही कह रही है कि इम्पॉसिबल है कि हीट जो है वो कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ फ्लो करे एनर्जी की एक्सपेंड यानी एनर्जी को एक्सपेंड किए बगैर। तो हीट कैन बी मेड टू फ्लो फ्रॉम कोल्ड बॉडी टू हॉट बॉडी ओनली आफ्टर एक्सपेंडिंग सम एनर्जी। हीट जो है वो कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ फ्लो करेगी जब एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी होगी, यानी कि जब हम एनर्जी को एक्सपेंड करेंगे सिर्फ तब। अच्छा, क्लॉसिस स्टेटमेंट की एग्जांपल में रेफ्रिजरेटर लिया गया है जिसे हीट पंप भी कहते हैं, और केल्विन स्टेटमेंट की एग्जांपल ली गई थी हीट इंजन, जिसको हमने कंप्लीट डिटेल के साथ डिस्कस किया था। अच्छा, हीट इंजन अगर आपको समझ आ गया तो मतलब रेफ्रिजरेटर भी आपको समझ आ जाएगा। हीट इंजन और रेफ्रिजरेटर एक दूसरे के अपोजिट इन दोनों का मैकेनिज्म होता है। जैसे रेफ्रिजरेटर में क्या हो रहा है कि आप देखें तो यहाँ पर Q2 है, यानी कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ हीट क्या कर रही है, फ्लो कर रही है। जब हम उस पर काम करेंगे यानी क्या होगी, एनर्जी एक्सपेंड होगी। ये वर्क इनसाइड हो रहा है, यानी कि वर्क डन ऑन द सिस्टम हो रहा है। अगर आप इस एरो को देखें तो इसमें क्या हो रहा है, वर्क डन ऑन द सिस्टम। जबकि हमने हीट इंजन में देखा था एरो इस तरफ था, जिसका मतलब था वर्क डन बाय द सिस्टम हो रहा था। यहाँ पे वर्क डन ऑन द सिस्टम हो रहा है। तो हीट जो है वो फ्लो कर रही है कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ। कोल्ड बॉडी को हम Q2 ही लेंगे जैसे हमने पहले लिया था, और हॉट बॉडी को हम Q1 ही लेंगे जैसे हमने पहले लिया था। इन टर्म्स ऑफ टेम्परेचर की बात करें तो जो T1 है और क्या है T2, T1 हॉट बॉडी ही रहेगी और T2 कोल्ड बॉडी ही रहेगी। और T1 हमेशा क्या होता है, ग्रेटर होता है T2 से, यानी हॉट बॉडी का टेम्परेचर ग्रेटर देन कोल्ड बॉडी के टेम्परेचर की बात कर रहे हैं। तो हमने कहा कि ये लो टेम्परेचर बॉडी है, ठीक है, और ये हाई टेम्परेचर बॉडी है। हीट फ्लो कर रही है कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ जब एनर्जी एक्सपेंड कर रहे हैं, यानी वर्क डन ऑन दिस सिस्टम हो रहा है। एग्जाम्पल में रेफ्रिजरेटर है जिसे हीट पंप भी कहते हैं। तो रेफ्रिजरेटर ऑपरेट करता है ऑन द यूज़ ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, और रेफ्रिजरेटर हीट लेता है कोल्ड इंटीरियर से और उसे एक्सपेल कर देता है हॉट एक्सटीरियर में। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। अच्छा, अब इसके अगर हम फार्मूला की बात करें तो रेफ्रिजरेटर के लिए हम यूज़ करते हैं कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस को। और कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस हम कैसे लिखते हैं, जैसे हमने हीट इंजन के लिए एफिशिएंसी का वर्ड यूज़ किया था, रेफ्रिजरेटर के लिए हम कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का वर्ड यूज़ करते हैं, और ये बराबर होता है Q2/W के, यानी वर्क डन। और जैसा कि हमने पहले भी देखा था, वर्क डन किसके बराबर होता है, वर्क डन बराबर होता है Q1 - Q2 के। तो यहाँ पे हम इसको पुट कर देंगे तो Q2/Q1 - Q2 हमारे पास क्या आ जाएगा, कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस आ जाएगा। और अगर इन टर्म्स ऑफ टेम्परेचर लिखेंगे तो T2/T1 - T2 कर देंगे तो हमारे पास ये इन टर्म्स ऑफ टेम्परेचर हो जाएगा। तो ये है कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। अच्छा, पंजाब टेक्स्ट की बुक में भी सेम यही लिखा हुआ था। ये क्या है, लो टेम्परेचर कंपार्टमेंट यानी लो टेम्परेचर बॉडी है। इससे हीट जो है वो कहाँ जा रही है, रेफ्रिजरेटर में जा रही है, और हीट जो है वो कहाँ जा रही है, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ जा रही है। यानी कि जो हीट इंजन है वो क्या करता है कि वो हीट लेता है कोल्ड इंटीरियर से और उसे एक्सपेल कर देता है हॉट एक्सटीरियर में। और ये जो है कब होता है, जब एक्सपेंड जो है वो कुछ ना कुछ एनर्जी जब एक्सपेंड होती है। तो ये जो वर्क डन है ये ऑन दी सिस्टम हो रहा है।
आज हमने डिस्कस किया सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से क्लॉसियस स्टेटमेंट को। तो होप कि आपको इस वीडियो से हेल्प हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।